नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल केमिस्ट एडवाइस में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मोन्टिना एल टैबलेट के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, मोन्टिना एल टैबलेट की एक स्ट्रिप में 10 गोलियां आती है और इसकी कीमत लगभग 55 रुपए के आसपास रहती है। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों, इसमें दो दवाइयां मिली रहती है, जैसे लिवोसिट्रिजिन और मोन्टेकुलास्ट। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेवें, ताकि भविष्य में हम जो भी वीडियोस डालें उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं मोन्टिना एल टैबलेट के बारे में विस्तार से। दोस्तों, मोन्टिना एल टैबलेट का उपयोग विभिन्न एलर्जी स्थितियों जैसे कि छींकने, बहती नाक और पानी की आंखों के उपचार में किया जाता है। यह बुखार के लक्षणों और कुछ एलर्जी त्वचा की स्थिति जैसे कि चकत्तों से छुटकारा दिलाता है। यह वायु मार्ग में सूजन को भी कम करता है, श्वास को आसान बनाता है। दोस्तों, मोन्टिना एल टैबलेट को भोजन के साथ या उसके बिना भी लिया जा सकता है। पेट खराब होने पर इसे भोजन या दूध के साथ लेना चाहिए। अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में लें। इस दवा को नियमित अंतराल लेने से आपके लक्षणों पर पर्याप्त नियंत्रण बनाने में मदद मिलती है। इसको जिस प्रकार डॉक्टर आपको बोलता है उसी प्रकार खाएं। इसकी ओवरडोज न ले, वरना इसके गंभीर साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। यह दवा दस्त, मुंह में सूखापन, थकान, सिर दर्द, मतलियां, त्वचा पर लाल चकत्ते और उल्टी जैसे दुष्प्रभाव पैदा कर सकते हैं। इससे नींद भी आ सकती है, इसीलिए मानसिक ध्यान केंद्रित करने के लिए वाहन न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें। कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श करें यदि ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं। कुछ लोगों को कुछ गंभीर एलर्जी प्रतिक्रियाओं का भी अनुभव हो सकता है, जैसे चेहरे, होठ, गले, चकत्ते या पित्ती की सूजन हो सकती है। यदि इनमें से कुछ भी होता है तो अपने डॉक्टर को संपर्क करें। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि आपको कभी हृदय या रोग की बीमारी थी क्या। यदि है तो उस हिसाब से इलाज कराएं। इस दवा को लेने से दौरान आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह आपको अधिक सुपच्य बना सकता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श जरूर कर लेना चाहिए। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं मोन्टिना एल टैबलेट का उपयोग। दोस्तों, इसको एलर्जी की स्थिति, एलर्जी के कारण छींक और बहती नाक, हाई फीवर या एलर्जी की किसी प्रकार की भी स्थिति हो के उपचार में किया जाता है। दोस्तों, आइए अब जान लेते हैं मोन्टिना एल टैबलेट के दुष्प्रभाव के बारे में। दोस्तों, इसको लेने से आपको दस्त, मुंह में सूखापन, थकान, सिर दर्द, जी मचलाना, त्वचा के लाल चकत्ते, तंद्रा या उल्टी हो सकती है। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं मोन्टिना एल टैबलेट का उपयोग किस प्रकार करें। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताइए खुराक और अवधि में लें। इसे पूरी तरह से निगल लें, इसे चबाएं या कुचलें या तोड़ें नहीं। मोन्टिना एल टैबलेट को भोजन के साथ या बिना भोजन के भी लेना जा सकता है, लेकिन इससे निश्चित समय पर लेना बेहतर होता है। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं मोन्टिना एल टैबलेट किस प्रकार काम करता है। मोन्टिना एल टैबलेट में दो दवाइयां हैं, जैसे लिवोसिट्रिजिन और मोन्टाकुलास्ट, जो एलर्जी के कारण छींकने और नाक बहने में राहत देता है। लिवोसिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक है जो बहती नाक, पानी की आंखों और छींकने के लिए जिम्मेदार एक रासायनिक संदेशवाहक को अवरुद्ध करता है। मोन्टाकुलास्ट एक लिवोएट्रिन विरोधी है। यह एक अन्य रासायनिक संदेशवाहक को अवरुद्ध करके काम करता है। यह वायु मार्ग और नाक में सूजन को कम करता है और लक्षणों में सुधार करता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी मोन्टिना एल टैबलेट के बारे में। जाने से पहले हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकॉन को भी टैप कर लें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए